डू सब्सक्राइब गधा गधा प्रोडक्शन राइट। कल तक बोल देते। ओके नमस्कार, स्वागत है आपका गधा प्रोडक्शंस में और आप मेरे साथ देख रहे हैं बेतुकी बात। आज बेतुकी बात हमारे पास आई है ऑल द वे फ्रॉम गुजरात, जहां पर हमारे एक स्वामी स्वरूप कृष्ण दास जी ने हमसे एक बात कही है कि अगर कोई स्त्री अपने पीरियड्स के दिनों में खाना बनाती है और वही खाना अपने पति को खिलाती है तो वो बनती है अगले जन्म में कुतिया, बिच या डॉगन, या वही खाना उसका पति अगर खाता है तो वो बनता है बैल यानी ऑक्स। लेकिन एक बात समझ नहीं आई कि अगर यही खाना उसके बच्चे खाते हैं तो वो क्या बनेंगे, कुत्ते, कुत्ते के पिल्ले या गाय, या फिर यही खाना उसकी अगर सास खाती है तो वो बनेगी। खैर छोड़ो, ये बहुत ही कंफ्यूजिंग हो गया। आज हम आए हैं विश्वविद्यालय डीयू में उन इम्यून लोगों से पूछने जिनकी शादी नहीं हुई है ये कि क्या आपको खाना बनाना आता है। अभी रिसेंटली स्टार्ट किया मैंने, मेरे फ्रेंड्स मुझे शेफ भी बुलाने लगे हैं अब। मैगी वैगी बना लेता हूँ, कुछ भी बनवा लो, वेज नॉन वेज कुछ भी। चाय भी बनाई है। आता है बिल्कुल आता है। नहीं आता है बेसिक ही है, बहुत कम। रोटी भी बनानी आई गई है। पुनर्जन्म हाँ मैं करता हूँ। मैं भी करता हूँ, राजस्थान से हूँ तो कुछ ना कुछ सुनता रहता हूँ, तो मुझे लगता है कि शायद कुछ ना कुछ कहीं पे एग्जिस्ट करता है। पुनर्जन्म सब बकवास बातें हैं। मैंने तो पर्सनली ऐसी चीज़ें देखी हुई हैं जिससे मैं पुनर्जन्म पे बिलीव करने लगा हूँ। नहीं, साइंस स्टूडेंट आगे क्या ही बोलूं। ये किताबों में झूठी बातें लिखी गई हैं लोगों को एकदम अंधविश्वास में डालने के लिए, उनको अंधविश्वासी बनाने के लिए। यही लाइफ है, जियो पहले, यही बात का सोचेंगे बाद में। जैसे मैंने ये देखा कि आज किसी की डेथ हो रही है, अगले दिन किसी और घर में एक नया न्यूबॉर्न बेबी हो रहा है। वो आपके श्राद्ध रात के टाइम पे ना ऐसे ऊपर वो हलवा रखना होता है, उस टाइम पे कौवे हुए आते तो कहते दादाजी आए हैं, तो हम तो वही मान लेते हैं। जो करना है इसी जन्म में कर लो, मजे मारो। और वो जब थोड़ा बड़ा हो रहा है, उसको समझ आ रही है, तो वो अपने पुराने घर में जा रहा है, मतलब जहाँ किसी की डेथ हुई थी, उसे वो सारी चीज़ें याद हो रही हैं जो वो पुराना वाला जो कर रहा था उस तरह से। ऐसे कई एग्जाम्पल देखे हैं मैंने, तो फिर मैं इन सब चीज़ों से और थोड़ा और जैसे पढ़ के तो मैं बिलीव करता हूँ। और जो भी लोग हैं, मैं इसमें अब्यूज़ इस्तेमाल करना चाहता हूँ, वो चूतियाँ हैं, वो चूतियाँ हैं, वो चूतियाँ हैं, वो चूतियाँ हैं। ना गलत, वो सोच गलत है। थोड़ा जला भी चलेगा लेकिन आना चाहिए। ऑब्वियसली आना चाहिए। ये कहाँ लिखा हुआ है कि सिर्फ लेडीज ही खाना बनाएगी? दोनों को आना चाहिए, मतलब ये नहीं कि अब लड़की जॉब पे निकल जाए और लड़का घर पे बैठ के झाड़ू पोछा और खाना बनाता रहे। बेसिक कॉन्शियसनेस है जो किसी भी रिलीजन की, दैट इज टू सब्जुगेट वुमेन। ना गलत, वो सोच गलत है। आई थिंक ये एक बहुत ही रिडिकुलस स्टेटमेंट है जो उन्होंने दिया है। अगर एक गर्ल मेंस्ट्रुएट नहीं करती, आप एक लेडी के वोम से ही आते हो, अगर वो मेंस्ट्रुएट नहीं करेगी आप इस दुनिया में ही नहीं होते मिस्टर। अपने अपने स्टीरियोटाइप्स बनाए हैं कि ऐसा होगा, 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 बट किसने क्या देखा है कि आगे जाके क्या होगा। हैशटैग गुरुजी की माया गुरुजी जाने। जब आप पब्लिक फिगर होते हो तो आपके एक्शंस ही नहीं, आपकी स्पीच के लिए भी आप अकाउंटेबल होते हो। हैशटैग गुरुजी अपना इलाज करवाइए। कॉमन वे में बात करूँ, चाहे वो हमारी मदर है या सिस्टर है, तो हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी का खाना तो खा ही रहे हैं। या तो आप भूखे मरो 4 दिन, 1 हफ्ता, जब तक वो मेंस्ट्रुएट कर रही है, भूखे मरो, भूखे मरो, भूखे मरो, भूखे मरो, भूखे मरो। वो क्यों कुतिया बन जाएगी भाई? या तो हो ना दोनों कुत्ता कुतिया बन जाए तब भी समझ आए। ये क्या, लड़की कुतिया बन गई, लड़का बैल बन गया। नेचुरल साइकिल है, इसको क्या ही कहना। अब इसे आफ्टर लाइफ से रिलेट करना एक इलॉजिकल बात है पूरी। आज सब झूठी बात है, सब झूठी बात है, सब झूठी बात है। अब जब कहते हैं कि शादी के बाद आप 7 जन्म तक इकट्ठे रहने वाले हैं तो दोनों को कुत्ता कुतिया बनना चाहिए ना, तभी तो साथ रहेंगे। अब बैल कुतिया की थोड़ी मारेगा। नहीं ठीक है। उसने कभी खाया होगा तो बोल रहा है कि कुत्ता बन जाते हैं। हैशटैग नो टू बुलशिट। नहीं, जो दिमाग में कह दिया
हैशटैग ऑल बाबाज आर बकचोद। आज अगर वो इस दुनिया में है तो सिर्फ वो अपनी माँ की वजह से, और वो भूखे पेट तो उनको शायद अपने पेट में नहीं रखा होगा उन्होंने। ऐसा पहना जो है ना सोचा समझे जो है ना कुछ का कुछ जो है ना मुंह से निकाल दिया। भैया मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं भैया, मेरे धोखे से निकल गई आज, मैं मरी जाऊंगा भगवान। जो उन्होंने बोला है वो बहुत ही ज्यादा रिडिकुलस है। कितना बुरा सोच नहीं रखना चाहिए लड़कियों के लिए। अगर लड़की है तो आप लोग हो, अगर लड़की नहीं है तो कुछ भी नहीं है। हैशटैग फ्री है तो सब कुछ है। तो दोस्तों हमने बहुतों से जवाब मांगे, कुछ शर्माए, कुछ घबराए, कुछ हिचकिचाए भी, पर हाँ सब्सक्राइब करने में तुम मत हिचकिचाना। वीडियो खत्म, तुम भी चलो मैं भी चला, बाय। एक सेकंड, कमेंट और लाइक भी करो। सब्सक्राइब नहीं किया, देख रहा हूं मैं तुम्हें, करा नहीं है तुमने, करके जाओ, बाय।